अपन आए थे कुछ काम करने के लिए। अब मुझे तो लगता है कि ये जहर वाला ही सांप है। अरे गेहूं है यार। बाकी इसके पेट में बच्चा है या फिर ये बच्चा देने वाला है, अंडा देने वाला है, या फिर चूहा हुआ कुछ खाया है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अरे प्योर गेहूं है यार। गेहूं पीला ही होता है। बाकी ये फन वाला लग रहा है एकदम एकदम हैवी सांप।